क्वेश्चन नंबर एट, सेवन वी हैड ऑलरेडी डन. क्वेश्चन नंबर एट, इट सेज द एंगल ऑफ अ क्वाड्रिलैटरल आर इन द रेशियो 3, 4, 5, 6. शो दैट द क्वाड्रिलैटरल इज अ ट्रेपेजियम. वी हैव टू शो दैट इट इज अ ट्रेपेजियम. सो आई विल ड्रॉ अ ट्रेपेजियम डायरेक्टली एंड लेट्स जस्ट नेम द एंगल्स. लेट्स से दिस इज ए बी सी डी and the angles are in the ratio 3:4:5:6. So let the common multiple be x. So let the angles be 3x, 4x, 5x and 6x. Correct? So let's say this angle is 3x, 4x, 5x and 6x. Okay? We have to prove that this is a trapezium. We don't know it yet, but we have to prove that it is a trapezium. Now, how to prove that angle is a that a quadrilateral is a trapezium? One pair of opposite sides must be parallel. Okay, so we have to prove that basically to be a trapezium, one pair of opposite sides should be parallel. Okay, that means let's say AB and DCD should be parallel. Okay, we have to prove that AB is parallel to CD. Okay, now sum of all angles of a quadrilateral is 360 degrees. When you add all the angles, you get 360 degrees. Okay, so angle A plus angle B plus angle C plus angle D total is 360 degrees. Okay, so 3x plus 4x plus 5x plus 6x equals 360 degrees. Okay, this will become 18x equals 7 plus 5 12 plus 6 18x equals 360 degrees. So x is 20 degrees. You will get x as 20 degrees. Now if x is 20 degrees, then angle A is 3x, that is 3 into 20, 60 degrees. Okay, angle B is 4x, angle C is 5x, angle D is 6x. So this will be 4 into 20, 80 degrees, 5 into 20, 100 degrees, 6 into 20, 120 degrees. Okay, charo angles mil gaye, theek hai. Now if these two lines are parallel and this is a line here cutting these two parallel lines, then this angle and this angle agar inka total 180 degrees hai to ye ban jate hai interior angles. Okay, see agar ye do lines parallel hai and this is a line which cuts, which is called as transversal. If these two lines are parallel, then we say, if these two lines are parallel, then we say that these two angles are interior angles, co-interior angles. And what is the property of co-interior angles? That sum of the angles is 180 degrees. Okay. Ye hum kab karte hai? When it is given that two lines are parallel. Agar do lines parallel hai, the sum of the angles will be 180 degrees. Okay. Ab iska ulta hum use karenge sum mein. The reverse of this, that We will have that these two angles are 180 degrees. Inka total 180 milega. That means the lines are parallel to each other. Okay, generally what we use, that lines are parallel, so these two are 180. But here if you observe carefully, angle A is 60 degrees. So this angle is 60 degrees. And angle D we have found is 120 degrees. So this angle D is 120 degrees. That means this angle plus this angle, 60 plus 120 is 180 degrees. So iska total 180 hai. Correct? See, angle A plus angle D is 60 plus 120, that is 180 degrees. If you observe here, 4x and 5x, so this is 80 and this is 100. So 80 plus 100, ye bhi 180 degrees mil raha hai. Angle B plus angle C. Angle B plus angle C is 80 plus 100, that is again 180 degrees. Okay, agar inka total 180 degrees dikh raha hai, that means
दीज एंगल्स आर को इंटीरियर एंगल्स, मीन्स दीज एंगल्स आर को इंटीरियर एंगल्स फॉर लाइन ए बी एंड डी सी. सो फॉर दीज टू लाइन्स ए बी एंड डी सी ये को इंटीरियर एंगल्स बन जाते हैं, एंड इफ देयर टोटल इज 180 दैट मीन्स दीज टू लाइन्स आर पैरेलल टू ईच अदर. देयरफॉर ए बी इज पैरेलल टू सी डी, एंड इफ ए बी इज पैरेलल टू सी डी देयरफॉर ए बी सी डी इज अ ट्रपेजियम. ओके, ए बी सी डी इज अ ट्रपेजियम. कॉपी ईच एंड एवरी स्टेटमेंट. नाइन सम. नाउ इन द नाइन सम दे हैव टोल्ड दैट इन पैरेललोग्राम ए बी सी डी, सो देयर इज अ पैरेललोग्राम ए बी सी डी ए बी इज 20 centimeters, ए डी इज 12 centimeters. द बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, एंगल ए दिस इज एंगल ए, इसका बाइसेक्टर जो इसके सेंटर से जा रहा है ठीक है, मीट्स, अगर मैंने यहाँ से एक बाइसेक्टर बनाया, बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, इट मीट्स डी सी एट पॉइंट ई, ओके, एंड इट फर्दर गोज एंड बी सी, बी सी प्रोड्यूस्ड, बी सी प्रोड्यूस्ड मतलब बी सी को एक्सटेंड करो आगे, ये जो BC produced at F means bisector of angle A. Bisector means which divides angle into two equal parts. Okay, so जो bisector of angle A meets DC at E and meets BC produced at F. BC को F पे, BC को आगे extend किया तो ये जो bisector है ये उस point को मिलता है F पे ठीक है. This is the diagram of the question. Now first of all this is a parallelogram, ABCD is a parallelogram, so AD is equals to BC, opposite sides of parallelogram are equal, opposite sides of parallelogram, so this is also 12. Okay, this is a parallelogram means opposite sides are parallel, correct, parallel ko aise indicate karte hain, theek hai. Now this line is the bisector of angle A. Bisector है मतलब equal parts में divide किया है. Let's say अगर ये x है तो ये भी x होगा. Equal parts, correct. Now you should know one thing. If these two are parallel lines, ठीक है, और अगर मैं ऐसे एक line बनाऊँ, so this angle is equal to this angle. इसको हम क्या कहते हैं, Z form हो रहा है, Z. This is called as alternate angle. These are called as alternate angles. Z form हो रहा है, Z. When two lines are parallel, if there is a Z forming, then this angle is equals to this angle. They are called as alternate angles. So here, if you observe carefully, this line AD and this line BCF, ये एक ही line है, देखो ये एक ही line आगे extend हुई है, ठीक है? So this line and this line are parallel to each other. करेक्ट. सी एक बात याद रखो, इफ आई से दैट दिस लाइन एंड दिस लाइन आर पैरेलल, और अगर मैं इस लाइन को एक्सटेंड कर दूं तो वो पूरा पार्ट पैरेलल ही होता है इसको भी. ओके, जरूरी नहीं है पैरेलल में दोनों की साइज सेम हो, वन कैन बी स्मॉल वन कैन बी बिग बट स्टिल दे आर पैरेलल टू ईच अदर. ओके, सो यहाँ पे दिस लाइन एंड दिस लाइन आर पैरेलल, एंड इफ यू ऑब्जर्व दिस फॉर्म्स अ जेड हियर, ऐसा ये दिख रहा है, ये कुछ ऐसा है. So if these two lines are parallel, then this angle will be equal to this angle. So here ye jo angle hai yahan pe, this angle is equals to this angle. I'll give the name. See, I'll first write that AD is parallel to BF. Okay. And angle DAE, angle DAE
इज इक्वल्स टू एंगल ई एफ बी, ये वाला एंगल, ठीक है। आप इसको ऐसा भी नाम दे सकते हो, ए एफ बी भी दे सकते हो या ई एफ बी भी दे सकते हो, डजेंट मैटर। सो दीज टू एंगल्स विच आई एम टॉकिंग अबाउट दिस एंगल एंड दिस एंगल, दीज टू एंगल्स आर इक्वल बिकॉज दे आर ऑल्टरनेट एंगल्स, रीजन बीन दे आर ऑल्टरनेट एंगल्स, ओके। अब ये दोनों एंगल सेम है तो मतलब ये भी एक्स हुआ, करेक्ट। अब ये एक्स था ऑलरेडी, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, ठीक है। नाउ फॉरगेट दिस पार्ट, जस्ट ऑब्जर्व हियर, ये वाला ट्राइंगल देखो कौन सा, ए बी एफ, ऑब्जर्व दिस ट्राइंगल ए बी एफ। इस ए बी एफ में दीज टू एंगल्स आर सेम, एंगल बी ए एफ एंड एंगल बी एफ ए, ये दोनों एंगल सेम हो गए। सो इन ट्राइंगल ए बी एफ एंगल बी ए एफ इज इक्वल्स टू एंगल बी एफ ए, दोनों एक्स है, देयरफॉर इट इज आइसोसेलस ट्राइंगल। Therefore, it is isosceles triangle. Correct. अगर ये isosceles, because दो angles same है, means they are isosceles triangle. Okay. जैसे for example, if this is a triangle और ये angle same है, means ये दोनों side भी same होगी. दो angles अगर same है तो दो sides भी same होती है, ठीक है। So we can conclude from here that side AB and side BF will also be equal. So AB is equals to BF. एंड रीजन क्या लिखना है, साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल्स आर इक्वल, साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल्स आर इक्वल। सो ये दोनों एंगल्स अगर इक्वल है तो ये साइड और ये साइड भी इक्वल होगी, ओके। एक्चुअली देयर इज अ फुल डेडिकेटेड चैप्टर ऑन दिस थियरम, एंगल अपोजिट टू इक्वल साइड, साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल, दैट वॉज इन इक्वालिटीज विच इज कैंसल्ड नाउ। सो साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल्स, तो अभी मुझे मिल गया दिस ए बी एंड बी एफ आर इक्वल, ओके। ए बी कितना है, 20 है, ओके, तो आई कैन से दैट 20 इज इक्वल्स टू बी एफ, ओके। अब ये बी एफ क्या है, दिस बी एफ इज मेड अप ऑफ बी सी एंड सी एफ, ओके। सो इन द प्लेस ऑफ बी एफ आई कैन राइट बी सी प्लस सी एफ, एंड बी सी आई नो इज 12, ओके। So what will be CF? CF will be 20 minus 12. That is CF will be 8. This is what I had to find. Okay. Sum बहुत ही easy था. तो दो step में भी हो जाता. I would have done directly that अगर ये दोनों angle same है, ये angle same है, isosceles triangles. So AB is equals to BF. 20 is equals to 12 plus CF. तो CF is 8. बट थोड़े ज़्यादा स्टेप्स किए हैं मैंने, सो दैट वाइल रिवाइजिंग ऑल्सो इट विल हेल्प यू, ओके। नाउ द लास्ट सम, क्वेश्चन नंबर 10। सो इन अ पैरेललोग्राम ए बी सी डी, AP and AQ, this is AQ and AP are perpendiculars. AP and AQ are perpendiculars from the vertex, okay, as shown, and they have drawn two angles. This angle is X and this angle here is Y, and they have also given that X is to Y is in the ratio 2:1. We have to find all the angles of the parallelogram. Okay. So यहाँ पे ratio दिया है 2:1. तो हम क्या लेते हैं, common multiple को x लेते हैं, but यहाँ पे common multiple x मत लो because x is already used in the question. So common multiple कुछ और लो. Okay. Let's say the common multiple is a. So let the angle x be 2a and angle y be 1a. करेक्ट, ये रेशियो है ना 2:1, सो इसको लेते 2a, इसे लेते 1a, ओके। सो दिस एंगल y इज 1a एंड दिस एंगल x इज 2a। नाउ फॉरगेट दिस पार्ट एंड ऑब्जर्व योर ए पी सी क्यू,
ये एक क्वाड्रिलैटरल है, ए पी सी क्यू। इन दिस क्वाड्रिलैटरल, ए पी सी क्यू, इन क्वाड्रिलैटरल ए पी सी क्यू, चारों एंगल्स को ऐड करेंगे तो आई विल गेट 360। सम ऑफ ऑल एंगल्स इज 360 इन अ क्वाड्रिलैटरल। दैट मीन्स वाई प्लस दिस इज 90 प्लस एक्स प्लस अगेन 90 प्लस 90 इक्वल्स 360। ओके, सो वाई इज 1a, 90 प्लस 90 इज 180, एक्स इज 2a इक्वल्स 360। यू कैन राइट अ रीजन ऑल्सो, सम ऑफ ऑल एंगल्स ऑफ अ क्वाड्रिलैटरल इज 360। ओके, नाउ दिस विल बिकम 3a इज इक्वल्स टू 360 माइनस 180, सो a इज 180 अपॉन 3, दैट इज 60 डिग्रीज। इफ a इज 60 डिग्रीज देन व्हाट विल x बी? x क्या होगा? x क्या था? 2a, सो x इज 2a, दैट इज 2 इंटू 60, दैट इज 120 डिग्रीज। ओके, सो x मुझे मिल गया 120 डिग्रीज। अब अगर x मिल गया तो आई कैन फाइंड एवरीथिंग एल्स वेरी इजीली। हाउ कैन आई डू दैट? सी, सी आई जस्ट डू इट हियर सो दैट द डायग्राम इज विजिबल हियर। सी, अब अगर ये एंगल मुझे 120 मिला है, आई हैव टू फाइंड ऑल द एंगल्स ऑफ द पैरेललोग्राम। आई हैव गॉट दैट एक्स इज 120, सो आई विल राइट हियर दैट एंगल सी इज 120 डिग्रीज। ओके, एंगल सी मिल गया 120 डिग्रीज फुल। अब एंगल सी और एंगल ए पूरा विल बी सेम बिकॉज ऑपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम आर इक्वल, सो देयर फॉर एंगल ए विल ऑल्सो बी 120 डिग्रीज। राइट अ रीजन, ऑपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम। ओके, नाउ व्हाट अबाउट बी एंड डी? सी, पैरेललोग्राम में कोई भी दो एडजेसेंट एंगल्स आर ऑलवेज कोइंटीरियर एंगल्स बिकॉज दीज टू लाइन्स आर पैरेलल। सो दिस एंगल प्लस दिस एंगल, दैट इज सी प्लस बी, विल बी 180। ओके, एंगल सी प्लस एंगल बी इज 180 डिग्रीज, रीजन बींग्स कोइंटीरियर एंगल्स, रीजन बीन को इंटीरियर एंगल्स। सो एंगल सी इज 120 डिग्रीज एंड एंगल बी, वॉट विल एंगल बी? 180 माइनस 120, दैट इज 60 डिग्रीज। सो बी मिल गया 60 डिग्रीज। इफ बी इज 60 तो डी बी 60 होगा बिकॉज ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, देर फॉर एंगल डी विल ऑल्सो बी 60 डिग्रीज, रीजन सेम, ऑपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम। ओके, सो मुझे बी मिल गया, डी मिल गया, ए मिल गया और सी मिल गया। ऑल द एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम आर फाउंड। ओके, फर्स्ट कॉपी दिस पार्ट ऑफ द क्वेश्चन। फर्स्ट वील फाइंड एक्स, और एक्स मिलने के बाद बाय यूजिंग को इंटीरियर एंगल्स आई विल फाइंड ऑल द अदर पार्ट्स। That's it for today. We have completed the second exercise also. Pause the video and copy it. Thank you.